अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक अनदर ब्लॉग। मेरी दुआ है अल्लाह ताला सबके घर में खुशियाँ और सबको आबाद रखे। अच्छा जी, आज है यौम अरफा का दिन, हज का लास्ट डे आज। और हाजी जो है ना वो सब हज करने गए हुए हैं जिनके अल्लाह ने नसीब में रखा है। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब की किस्मत में भी हज और उम्रा की सादत नसीब अता फरमा दे। हर किसी को हज और उम्रा के लिए अपने दर पे बुला ले अल्लाह पाक, हमें भी अपने दर पे बुला ले, आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा जी, ये आज का दिन इबादत का दिन है। हम लोग तो हज पर नहीं जा सके, तो हमें भी हाजियों की तरह इबादत करनी है। अपने घरों में रहकर नमाज की पाबंदी करें और ज़िक्र अज़कार करें और अल्लाह को याद करें। उसके अलावा औरतों के जो काम हैं घर में, कि आज का दिन बहुत ही कोई बिज़ी दिन जाने वाला है, क्योंकि सबके कपड़े वगैरह रेडी करने, खाना बनाना, हर चीज़ परफेक्ट रेडी करके रखनी है। तो मैं भी बहरहाल उसी काम में बिज़ी हूँ। आज मेरी आँख जो है ना वो सुबह 3:15 बजे ही खुल गई। मैं नीचे आ गई, फिर मैंने कहा क्यों ना कुछ काम किए जाएं। नींद नहीं आ रही थी तो मेरी तहज्जुद की नमाज़ तो निकल गई, तो अज़ान होने लग गई थी। फिर मैंने सोचा कि ये कपड़े थोड़े से कर लूँ, साथ में मैं ज़िक्र अज़कार कर रही हूँ और ये कपड़े आयरन कर रही हूँ, क्योंकि बच्चों के कपड़े भी तो आयरन करने हैं। ईद के इनके कपड़े हैं वो मैं आयरन कर रही हूँ। कुछ मैंने करके पहले रख लिए थे और कुछ जो है ना ये टेलर से अब आए हैं, तो मैं इनकी आयरनिंग कर रही हूँ और उसके बाद इनको मैं अपनी अपनी जगह पर रखूँगी ताकि मुझे मुश्किल ना पेश आए। बच्चे अपनी अपनी कबर्ड से ले लें और मेरे काम डिस्टर्ब ना हो, क्योंकि मुझे सब कुछ ये सारे काम मुझे रेडी करके रखने पड़ते हैं। अपनी अपनी कबर्ड में से जाके खुद ही ये ले लें और लेकर खुद पहन लें। अच्छा जी, दिन का आगाज़ हो गया और नजमा सफाई कर रही है। नजमा के साथ मैं भी लगी हुई हूँ, क्योंकि ईद की बाकायदा सफाई करनी है। और अभी इधर से सफाई हो रही, कुछ हम परली तरफ से कर रहे हैं, क्योंकि बकरे की वजह से काफ़ी जो है ना गंदगी फैल गई, उसकी सफाई की है पहले। अब हम आ गए हैं इस वाले पोर्शन में और अब जो है ना आज हम न्यू फ्रिज जो है ना वो लगाने लगे हैं, तो इसका ला रहे हैं हम स्टैंड। ऊपर से कैसे हटेगा, और छत से डाल लगा, ऊपर कैसे हटेगा इसमें। गत्ता उतारना थोड़ा मुश्किल हो रहा, ऊपर छत जा लगी है, ये पहले निकाल लें, देखते हैं कैसे निकलता है। आखिरकार हम कामयाब हो गए, तो आ रही भैया इतना ही मेरे ख्याल काफ़ी। ज़रा सा खोलना पड़ेगा, ज़रा सा खोलना पड़ेगा। अच्छा, इसकी चौकी जो थोड़ी छोटी है, इसको थोड़ा सा वो पेज खोल के ज़रा सा बड़ा करना पड़ेगा। एक ही साइड का खोल के नहीं हो जाएगा, दोनों तरफ से ना खोलें। अच्छा जी, फ्रिज जो है ना वो हमने चला दिया। अच्छा जी, सबका मसाज हो चुका, मैं फ़्री हो गई हूँ। अब मैं ये सामान समेट रही हूँ, जो आया था कुछ मैंने भिजवा दिया है, बस कुछ रह गया थोड़ा सा, तो ये सारा सामान समेट के तो रखवा रही हूँ, क्योंकि ये फेशियल वाला मसाज वाला जो काम था ना सबका वो हो चुका। अच्छा जी, अब हालांकि आज तो ना मैं थक भी गई, नींद भी बहुत आ रही थी, लेकिन नहीं सो सकी। अच्छा, ये दिखाती हूँ, आज इन दोनों की हो गई है सुलह। ये लियो बैठा हुआ इधर और उधर बैठा हुआ है बकरा, तो दोनों की सुलह हो गई है। वरना कल तो इनकी जंग चल रही थी, एक दूसरे को देख के बिल्कुल नहीं बर्दाश्त कर रहे थे, लेकिन आज जो है ना ये सुकून में बैठे हैं। चलें जी, अब तो मैंने आपको दिखा दिया, अल्लाह खैर का सुबह का टाइम लाए।
तो अब जा रही हूँ मैं किचन में, बल्कि असर की नमाज़ मैंने पढ़ने के बाद फिर मैंने जाना है किचन में। किचन में मेरे बहुत सारे काम पड़े हैं, शीर खुरमा बनाना है और मीठे की तैयारी करनी है। उसके अलावा खाना, दोपहर का खाना तो मैं बना चुकी हूँ, नाइट का बनेगा। तो बहरहाल अब मैं जा रही हूँ नमाज़ पढ़ने। अच्छा जी, मैं आ गई हूँ किचन में और ये मैंने पैन रख लिया है, मैं बना रही हूँ शीर खुरमा। ये मैंने इसमें डाला है घी और ये मैंने ली हैं इलायचियाँ, 5-6 इलायचियाँ ली हैं। इनको हम इसमें कड़कड़ा लेंगे और इसके साथ मैं डाल रही हूँ मैं नेशनल की सेवइयाँ। ये ली है मैंने नेशनल की सेवइयाँ, इस तरह के 2 पैकेट डाल रही हूँ और इनको कर लिया है मैंने बारीक बारीक सा। देखिए आपको थोड़ा सा स्लो करती हूँ। अच्छा, इन्हें हम बारीक बारीक कर लेंगे, जितनी बारीक होंगी ना उतनी ही अच्छी, क्योंकि बाद में फिर वो घोटनी मुश्किल हो जाती हैं। तो मैं इससे पहले इनको करके तो फिर डाल दूँगी। अच्छा, थोड़ी सी मैंने बचा ली है, 2 से 1.5 पैकेट मैंने सेवइयों का लिया है। बिल्कुल बारीक मैश कर लिया और ब्राउन वाली सेवइयाँ लें, अच्छे वाली, ज़रा ध्यान से। मैं डाल के अच्छे से ज़रा घी में फ्राई कर लूँगी। जैसे ये फ्राई हो जाएंगी तो मैं इसमें डाल रही हूँ ये बॉटल का दूध। ये प्योर डेयरी से हमने दूध मंगवाया है, खुद अपने सामने कढ़वा के काढ़ के लाए हैं। अगर दूध अच्छा होगा तो आपका शीर खुरमा भी अच्छा बनेगा। अच्छा जी, ये सारा दूध मैं इसी तरह इसमें डाल दूँगी। और ये मैं ईद के लिए शीर खुरमा बना रही हूँ। मैं नाइट में ही बना के रख लेती हूँ क्योंकि ठंडा हो जाएगा रात लेट तक, ये पकने में भी टाइम लेता है। अच्छा जी, अब मैं इसको पकने के लिए छोड़ दूँगी। फुल हीट जो है ना, फुल चूल्हा मैंने कर दिया और आहिस्ता आहिस्ता ये पकता रहेगा। और मैं इतने बाकी काम देख रही हूँ। इसके जब बॉइलिंग पे आएगा तो मैं इसके जो बाकी लवाज़मात हैं उनकी तैयारी कर रही हूँ। अच्छा जी, ये हैं बादाम और छुआरे, दोनों को मैंने भिगो के और ये इस तरह से कर लिया है। हाफ़ मैंने जिस तरह से किया मैं इनको ग्राइंड कर रही हूँ। हाफ़ मैं ग्राइंड करके डालूँगी छुआरे और बादाम, और हाफ़ मैं वैसे ही डालूँगी। और अभी इसके जो लवाज़मात हैं वो हैं मेवा है, खोपरा है, नारियल, उसको कश करके डालना है। और इसको करने जा रही हूँ मैं ग्राइंड और फिर ला के डालूँगी। अच्छा, दूध में जो मैंने सेवइयाँ डाली थी ना वो बॉइलिंग पे आ गया, बॉयल हो रहा है अच्छे से। अच्छा, इसको ना बार बार हिलाना पड़ रहा है क्योंकि गाढ़ी दूध है और वो नीचे लग रहा है। अगर वो अभी से लगना स्टार्ट हो गया तो फिर उसकी ना स्मेल आएगी तो उसमें लगे हुए शीर खुरमे में से, वो अच्छी नहीं लगेगी। तो चलें इसको बार बार देखते रहें। अच्छा, ये मैं ग्राइंड कर लाई हूँ, मोटा मोटा दरदरा सा मैंने इसको ग्राइंड किया है, ये मैं डाल रही हूँ। शीर खुरमे में सारे लवाज़मात डलते हैं, सारे मेवे सब इसमें इस तरह की ही चीज़ें जाती हैं। सेवइयाँ इसमें थोड़ी सी डलती हैं। ला के मैंने इसको भी डाल दिया, कोई भी चीज़ वेस्ट ना करें। और अभी है इसमें तो उसको भी मैं निकाल लूँगी और इसे साथ साथ चलाती जाऊँगी क्योंकि वो ज़्यादा जब मुंह में खाते हुए आते हैं ना तो वो अच्छे नहीं लगते। अच्छा, उसके अलावा ये हैं बादाम, इनको भी मैं ज़रा छील के ना साबुत ही इसी तरह से डाल दूँगी कि कुछ बादाम साबुत भी आने चाहिए, उड़ गया। अच्छा जी, मेरा शीर खुरमा तकरीबन रेडी होने वाला है। अच्छा, इसमें जो है ना वो बाकी चीज़ें भी मैंने डाल दी हैं। 2 नारियल जो थे ना, 2 खोपरे जो हाफ थे, वो 2 मैंने इसमें कश करके वो डाले हैं बारीक वाले। और
तकरीबन 1 बाउल भर के छोटे वाला, वो मैंने इसमें मेवा भी ऐड कर दिया है। मेवा हमने अब लास्ट पे ऐड करना है। मैंने अभी इसमें मेवा जो है ना वो ऐड किया है, और इसमें अब मैंने डाली है शुगर। शुगर हम अपने टेस्ट के मुताबिक डालेंगे, और बस अब इसको गाढ़ी सा करके, बहुत ज़्यादा मैं इसको थिक नहीं करूँगी क्योंकि ठंडा होने के बाद ये बहुत ज़्यादा और भी थिक हो जाता है। तो थोड़ा सा सॉफ्ट सा, यानी कि लिक्विड सा ही रखूँगी मैं इसे। ठंडा होके फिर वो अच्छी उसकी कंसिस्टेंसी जो है ना वो बन जाती है, बहुत स्मूथ सी। अभी थोड़ा सा वैसे पतला है क्योंकि मैंने इसमें डाली है शुगर, तो शुगर साथ ही पकेगी। तो मैंने इतना इसको रख के मैं चली गई थी, मैंने नमाज़ पढ़ी है। नमाज़ पढ़ने के बाद मैंने तस्बीह की है, और उसके बाद फिर मैं इसके पास आ गई हूँ क्योंकि ये भी एक बड़ा सारा काम है। चले जी, अब बस थोड़ी ही देर बाद मैं इसको उतार लूँ। अच्छा जी, ये देखें शीर खुरमा बन गया और मोस्ट डन है। अब ये सब ये तकरीबन रेडी है, और अब मैं इसको उतारने लगी हूँ। अच्छा जी, ये शीर खुरमा बन गया है, और ये डाल रही हूँ मैं इन डब्बों में ताकि ठंडा हो जाए। तो मैं इसको रख दूँगी फ्रीज़र में। सुबह मुझे इतनी टेंशन नहीं होगी मीठा बनाने की, बनाऊँगी लेकिन हल्का फुल्का सा। अच्छा जी, बहू भी आ गई है घर, अभी अभी आई है, और बच्चे लाए हैं केक। केक किसका आया है? अच्छा जी, आज है फादर डे। ये नजर नहीं आ रहा, ये अब आ रहा, अब आ रहा। ले जी, ऐसे नहीं। जितने भी पापा है उन सब का डे है आज, है आज। मैं भी आज चलो तो फिर अब इसको हाँ ज़िबा कर दे। ज़िबा 4 बजे कह रहे हो उठ जाओ, ताकि आप 5:30 बजे उठाए। भाई सुबह कुर्बानी है तो जाहिर सी बात है 6 बजे तो। कोई मजाक ना है। अच्छा, कहना क्या है? हैप्पी फादर्स डे। लड़का चमक रहा है, मैं भी कहूँ लड़का सुंदर सुंदरता क्यों आ रही है चेहरे पे। खाने में ना। अच्छा, केक तो अच्छा लग रहा है।